क्या आपने कभी उड़ाए हैं ऐसे? कितने खूबसूरत है। तो ये ऐसे मिलते हैं खेतों में, गांव में। तो ये है, कोई घास होती है। बहुत खेलते थे हम अपने बचपन में, और लक्ष्य भी बहुत खेलता है जब आता है यहाँ पे। तो अभी हम आए हैं खेतों में। तो ये है, यहाँ से हम निकालते हैं अक्टूबर महीने में घास। अगर हम इस घास को नहीं उखाड़ेंगे तो ये पूरा अपने जगह घेर लेगी और एक जंगल जैसा बना लेगी, और एक बड़ा पौधा बन जाएगा। तो फिर हम इस अच्छी घास को भैंस को फिर नहीं दे पाएंगे, ये ही हो जाएगी सारे में। जैसे ये है कांटे का पेड़, इसको मैं कट करूँगी। कितने कांटेदार है ये, आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े कांटे हैं इसमें। अगर हम जिस टाइम घास निकालेंगे भैंस को ना, तो हाथ में लगेंगे बहुत ज़ोर के, और भैंस के मुंह में भी लगेंगे। तो इसलिए इनको ऐसे इकट्ठा करना पड़ता है। जैसे ये वाली घास है, इसको भी ऐसे जड़ से उखाड़ना पड़ेगा। फिर ऐसे इकट्ठा करते हैं, फिर जलाते हैं। देखिए यहाँ पे कितना खूबसूरत सा फूल है, येलो येलो फूल। तो अभी आए थे हम यहाँ पे। ये इसको हम बोलते हैं रुट्टा फाट, जो भी है। अक्टूबर के महीने में निकलती है इनसे घास। अभी हरा हरी है, बाद में फिर सूखी सूखी रहती है, ऐसे बड़ी बड़ी और बड़ी बड़ी रहती है। तो ये है नीचे खेत, और अभी हम आए थे यहाँ पे। तो थोड़े से कट किए हमने, और भैंस के लिए भी निकाला चारा, और लक्ष्य है घर में। अब मैं और मम्मी आए थे, यहाँ पे रख दिया हमने बांध के गड्ढे। ये भैंस का चारा, देन यहाँ पे कुछ लकड़ियाँ मैं ले जाऊँगी, और घास जो है मम्मी ले जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। पेज में न्यू है तो पेज को फॉलो करते जाएं। बाय बाय।